नमस्कार दोस्तों, तो स्वागत है आपका हमारे मेडिकल नॉलेज में। दोस्तों तो बात करते हैं आज खांसी की, जो कि बहुत ही गंभीर बीमारी है दोस्तों। तो क्या करना है, एजिथ्रोमाइसिन एजी 500 जो लेना है दिन में 1 बार, मोक्सिकन सीवी 625 जो भी लेना है दिन में 2 बार दोस्तों। कल्पा लेना है 3 बार दिन में। टीडीएस है दोस्तों, पेंटाप डी लेना है खाली पेट, जो निहार मुँह लेना चाहिए उसको निहार मुँह लेना है। टसन डीएमआर सिरप लेना है दोस्तों दिन में 3 बार। 7 दिन की दवाई है, आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों एक लाइक करके जरूर जाना। धन्यवाद।